हेलो बच्चों। अरे ये क्या देखो। अरे बच्चों, यहाँ पर तो एक ट्रैक्टर की ट्रॉली रखा हुआ है। और इसमें क्या है बच्चों? अरे ये तो पानी भरा हुआ है बच्चों, इस वाली ट्रॉली में। और ये क्या देखो बच्चों, इससे आगे भी पानी भरा हुआ है ट्रॉली में। और देखो बच्चों, यहाँ पर भी, इसमें भी पानी भरा हुआ है। और देखो बच्चों, यहाँ भी, इसमें भी पानी भरा हुआ है। अरे वाह! लेकिन बच्चों देखो, ये पानी क्यों भरा हुआ है? और ये देखो, अरे ट्रैक्टर भी गीले हो रहे हैं बच्चों। देखो, ट्रैक्टर में भी पानी भरा हुआ है बच्चों। यहाँ पर देखो तो जरा बच्चों, ट्रैक्टर भी गीले हो रहे हैं। लेकिन बच्चों, ये गीले कैसे हो गए यहाँ पर? अरे देखो बच्चों, यहाँ तो पानी भी भरा हुआ है। लगता है बरसात हुई है बच्चों अभी अभी। अरे वाह! देखो बच्चों, यहाँ तो बरसात हुई है और पानी भर गया है ट्रॉली में। अरे ट्रैक्टर तो बच्चों बरसात के मौसम में भी मिट्टी लेने के लिए आए हैं। ये देखो, बरसात में भी मिट्टी लेने के लिए आए हैं बच्चों। अरे वाह! ये ट्रैक्टर पहले बच्चों मिट्टी लेकर जाएगा। अरे वाह! पानी को खिला देते हैं, बहुत बढ़िया। और बच्चों, मिट्टी लेकर जाएगा ट्रैक्टर तो आज, बहुत बढ़िया। बरसात वाली मिट्टी लेकर जाएगा बच्चों, बहुत बढ़िया। ये भर गया मिट्टी तो। जाओ जाओ ट्रैक्टर, लेकर जाओ बरसात वाली मिट्टी। अरे वाह! और देखो बच्चों, अब तो इस वाली ट्रॉली में भी मिट्टी भरनी होगी। चलो चलो, आ जाओ ट्रैक्टर, तुम भी जल्दी से। ओह वाह! ये आ गया बच्चों ट्रैक्टर, पानी को खिला दिया ट्रॉली से और जोड़ देंगे, बहुत बढ़िया। और देखो बच्चों, इसमें भी मिट्टी भरेंगे, बरसात वाली मिट्टी। ये देखो बच्चों, बहुत बढ़िया। इसमें भी मिट्टी भर दिया बच्चों। ये देखो, पूरा गीली मिट्टी हो रहा है बच्चों, ये तो पूरा गीला हो रहा है मिट्टी, बहुत बढ़िया। जाओ जाओ ट्रैक्टर, लेकर के जाओ मिट्टी को जल्दी से। बहुत बढ़िया बच्चों, ले गया बच्चों ट्रैक्टर मिट्टी को। और ये क्या बच्चों, यहाँ पर एक और ट्रॉली है, इसमें मिट्टी भरते हैं जल्दी ला करके। वाह! चलो चलो, इसका पानी खिलाते हैं बच्चों, बहुत बढ़िया। बारिश की वजह से बच्चों ट्रॉलियों में पानी भर गया था। ये देखो, हमने ट्रॉली का पानी खिला दिया। मिट्टी भरते हैं बच्चों बरसात वाली, बहुत बढ़िया। गीली मिट्टी, वाह, बहुत बढ़िया। जाओ जाओ ट्रैक्टर, तुम भी जाओ लेकर के, बहुत बढ़िया। एक और ट्रैक्टर गया बच्चों। अब तो ये लास्ट वाला ट्रॉली बचा है, देखते हैं इसमें कैसा मिट्टी भरेगा बच्चों। चलो चलो, ट्रॉली का पानी खिलाते हैं बच्चों। वाह! और जोड़ दिया। चलो चलो, मिट्टी भरते हैं बच्चों इसमें भी, बहुत बढ़िया। वाह! बहुत बढ़िया बच्चों, और भरेंगी बरसात वाली मिट्टी को। वाह! ये भर दिया बच्चों। जाओ जाओ ट्रैक्टर, तुम भी लेकर जाओ, बहुत बढ़िया बच्चों। यहाँ थे तो बच्चों बारिश में ही सभी ट्रैक्टर मिट्टी लेकर के गए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।